भारत के पूर्वी क्षेत्र में मौजूद जंगल और कई बीचों से सजा पश्चिम बंगाल, उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में बंगाल की खाड़ी तक बसा हुआ है। पश्चिम बंगाल अपने साहित्य, कला और संस्कृति के लिए बेहद प्रसिद्ध है। बंगाल की खूबसूरती गांवों, कस्बों से लेकर शहरों तक हर जगह फैली हुई है। वहीं सिलीगुड़ी, जलपैगुड़ी, लटागुड़ी, काहीसारी हिल स्टेशन, सुंदरबन जैसे पर्यटन स्थलों को देखने के लिए पर्यटकों की भीड़ यहाँ अच्छी खासी देखने को मिलती रहती है। आप भी जानिए पश्चिम बंगाल के उन खूबसूरत पर्यटन स्थलों के बारे में जिन्हें देखने के लिए पर्यटक एक बार जरूर आते हैं। आगे और बहुत कुछ जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करो।